तो मैंने मा के लिए कुछ लिखा था चार लाएने के निकलते ही जिसके आचल से जमाने की बुरी हवा लगती है वो मेरी हर मर्ज की मुझे दवा लगती है करती है सबसे ज़्यादा फिक्र मेरे अपनों में करती है सबसे ज़्यादा फिक्र मेरे अपनों में कसम से मेरी मा मुझे खुदा लगती है शुक्रिया कसम से मेरी मा मुझे खुदा लगती है बुरा भलावी कहा कभी तो सदा मेरे हित्मे कहा उसकी बददवावी मुझे दवा लगती है कसम से मेरी मा मुझे खुदा लगती शुक्रिया कि निधिवन में तुमने रास रचा निधिवन एक जगए है बरंदावन में वहाँ पर आज भी कृष्ण भगवान और राधा जी रास रचाने के लिए रात में आते हैं साथ बताया गया है तो उनके लिए लिखाए के निधिवन में तुमने रास रचा संग में ब्रसभान दुलारी सिर मोर मुकुट अधरों पर मुरली सुन्दर छवयत प्यारी हे मुरली धर हे मद सूदन हे माधव मदन मुरारी निज भक्तों पर प्रवक्रपा करो हम आए शरन तुम्हारी हम आए शरन तुम्हारी अब थोड़ा रोमांस पर आयाते हैं एक आली घटा कहां जा रही है एक आली घटा कहां जा रही है जम कर बरसना जहां जा रही है एक आली घटा कहां जा रही है जम कर बरसना जहां जा रही है जा रही है अगर तो उसके सहर मेरा संदे सा ले जा एक एहसान कर जव तक न निकले बरसते ही रहना आ जाए छटपर तो कुछ ऐसे कहना तेरी छटपर तो सावन बरस रहा है मगर कोई अपना मिलने को तरस रहा है तेरे चहरे की मासुमियत बता रही है तुझे भी उसकी बहुत याद आ रही है एकाली घटा कहां जा रही है जमकर बरसना जहां जा रही है शुक्रिया कि सदियों पुराना उसका ख़त समाल लखा है सदियों पुराना उसका ख़द सम्हाल रखा है बतौर निसानी डुपटा और रुमाल रखा है सदियों पुराना उसका ख़द सम्हाल रखा है बतौर निसानी डुपटा और रुमाल रखा है एक हम हैं कि हर सक्स से उसका हाल पूछते हैं एक हम हैं, कि हर सक्स से उसका हाल पूछते हैं, एक वो है कि नम्मर ब्लैक लिश्ट में डाल रखा है, रहते हो किसके ख्याल में हर वक्त मेरे दोस्त, मेरे दोस्तों ने मुझे से अकेले में ये सवाल रखा है, मेरे दोस्तों ने मुझे से अकेले में ये सवाल रखा है, इस वक्त मुझे फुरसत नहीं पल भरकी भी मगर, इस वक्त भी उसके लिए कुछ वक्त निकाल रखा है, शुक्रिया, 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 इस वक्त भी उसके लिए कुछ वक्त निकाल रखा है, राह में एक मोड पर वो मिला था रकीव के साथ मैंने उससे ज़्यादा वहां रकीव का ख्याल रखा है मैंने उससे ज़्यादा वहां रकीव का ख्याल रखा है इसारों में उसने पूछ ही डाला कैसे हो जनाव इसारों में उसने पूछ ही डाला कैसे हो जनाव कैसे बताएं कि अब कहां पहले जैसा हाल रखा है सुक्रिया कैसे बताएं कि अब कहां पहले जैसा हाल रखा है मैं भूला नहीं वो दिन जो गुजा रहे थे उसके साथ मैं भूला नहीं वो दिन जो गुजा रहे थे उसके साथ उसके बाद भी उसका जन्म दिन हर साल रखा है उसके बाद भी उसका जन्म दिन हर साल रखा है और उम्मीद कहती है और उम्मीद कहती है वो एक दिन लोटेगा जरूर और उम्मीद कहती है वो एक दिन लोटेगा जरूर भला हमने भी यारे कैसा वहमपाल रखा है गर न मिलते नुमायश में तो इस्तिया के मुलाकात ही न होती, न मुश्कुराते ज़म मिली निगाहें तो महबबत की बात ही न होती, जो कुछ भी था मैसर मुझे सबकुछ खतम हो गया, हिजर का दिन देखने से अच्छा था, वसल की रात ही ही न होती। हिज्जर का अधिक निस बहुत बाश शुक्रिया और आगे कुछ इनी पंक्तियों लिखाए कि ये जो सुबह से रिम जिम बारिस हो रही है ये एक दिन बारिस का ही समय था कमरे से बार खड़ा था बालकनी में ये जो सुबह से रिम जिम बारिस हो रही है प्रेमियों के मिलन की सिफारिस हो रही है मुंत जिरहूं सदियों से दीदारे जन्नत का बस एक मुलाकात की गुजारिस हो रही है एक तुम ही तो हो जो दिल के इतने करीब हो तुम ही तो हो जो दिल के इतने करीब हो वैसे तो बाग में तितलियों की नुमाइश हो रही है अब तो समझ जाओ मौसम का इसारा हो जाओं फना यही आखरी ख्वाइश हो रही है पूनम की रात हो, चांद हो, मगर चांद नी नहो जान प्यार में एक ऐसी अजी फर्माइश हो रही है और कैसे बढ़ रही है यह दूरियां तेरे मेरे दर्मिया लगता है दिल में किसी गेर की पहमाइश हो रही है शुक्रिया, बहुत अब प्यार मिला आपका, धन्यवाद एक से रहे के, इस दिल पर तुम्हारा एक तिहार होने लगा है इस दिल पर तुम्हारा एक तिहार होने लगा है चर्चाए महबत का इस्तिहार होने लगा है मंद मंद मुस्कुरा कर जो कर रही हो इसारे मंद मंद मुस्कुरा कर जो कर रही हो इसारे लगता है तो मैं हमसे बहुत प्यार होने लगाए बस एक लाश्ट करणे जो इसक में टूटा हुआ जो होता है कोई विक्ति तो वो जातर मजाक बजाक निगड़ता बहुत सीरस रहता जातर तो उसके लिए एक लिख दिया था कि इसक में टूटा सक्स कवी मजाकिया नहीं मिला इसक में टूटा सक्स कवी मजाकिया नहीं मिला समझा सके हाले दिल ऐसा डाकिया नहीं मिला इसक में टूटा सक्स कवी मजाकिया नहीं मिला समझा सके हाले दिल ऐसा डाकिया नहीं मिला उसकी याद में लिखनी चाहीं दो-चार नहीं गजल कभी रदीफ नहीं मिला तो कभी काफिया नहीं मिला बहुत शुक्रिया बहुत बहुत प्यारा ज़ो